Good morning everyone. In the last period we have discussed about the separation techniques for the separation of cream from milk and for the separation of the dye from the ink. Today we are seeing the process of the separation of the sublimed metal. In your book it is written to separate ammonium chloride from the sodium chloride. So we are going to see the method called sublimation. The process which is used for the separation of ammonium chloride from the sodium chloride, that is called the sublimation process. In this process, in this mixture actually, NH4Cl and NaCl, the NH4Cl is a sublimed material and NaCl is not a sublimed material. So we can separate these of substances by heating them, and for that we have provided the given arrangement. The arrangement is, here it is a tripod stand. This one is well known to you, that is a Bunsen burner. This burner is also known as a spirit lamp. So this is the spirit lamp or Bunsen burner. This is the wire gauge. Wire gauge is a system which have a net of the metal, that is iron, along with a paper. एक बीच में राउंड सा पेपर लगा होता है, दैट इज अ फायर प्रूफ पेपर, और उस पेपर पे उसका बस इतना फंक्शन होता है कि वो फायर को थोड़ा स्पीड अप कर दे, एक ही पॉइंट पे फायर ना लगता रहे, जिससे कि आपका जो ग्लास का इक्विपमेंट है वो टूट ना जाए. नाउ दिस इज अ डिश विद विच द मटेरियल इज केप्ट. हियर इज अ मिक्सचर ऑफ द NH4Cl एंड NaCl अलोंग विद दिस फनल. हियर इज अ प्योर मटेरियल एंड दिस इज अ कॉटन फनल. Then when we take the impure material in this arrangement, we will heat the material, and after heating you will find that the material which is sublimed by the nature, जो भी आसानी से evaporate होने वाला metal है, element है वो, the animal element which is sublimed by the nature will evaporate first. And when it will evaporate, the next system is not going to evaporate because that is not a sublimed material. So when this material will evaporate, we will collect it by condensing it. अब इसे कंडेंस कैसे करोगे? इवेपरेट तो आपने हीट करके कर दिया, मटेरियल को आपने हीट किया, ये इवेपरेट हो गया, तो कंडेंसेशन कैसे होगा? कंडेंसेशन करने के लिए तो ठंडा करना पड़ेगा. एक्चुअली इस फनल को हम हाथ से यूं टच करते हैं, और जब हाथ से टच करते हैं तो हाथ का टेम्परेचर तो मेंटेन रहता है. वी आर द वार्म ब्लडेड एनिमल, तो हमारे हाथ का टेम्परेचर हमेशा मेंटेन रहता है. जब हाथ का टेम्परेचर मेंटेन है तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, हाथ जो कि लोअर टेम्परेचर पे है, फनल जो कि रिस्पेक्टिवली हायर टेम्परेचर पे है, जब हम उसे टच करेंगे तो फनल का हीट निकल के हाथ में आ जाएगा. इतना ज्यादा गर्म नहीं होता कि हाथ जल जाए, फिर भी गर्म होता है. वो बार बार हम टच करेंगे छोड़ेंगे, टच करेंगे छोड़ेंगे, तो हाथ में वो टेम्परेचर आ जाता है. एज ए रिजल्ट द टेम्परेचर ऑफ फनल बिकम्स लोअर एंड द कंडेंसेशन टेक प्लेस. और जब ऐसा होगा तो ये मेटेरियल जो होगा प्योर अमोनियम क्लोराइड, वो यहाँ पे आके कलेक्ट हो जाएगा. कॉटन पर इसलिए लगा हुआ है कि यहाँ से मेटेरियल वेपर निकल के बाहर ना चला जाए. In this way, we will find that the ammonium chloride is collected here, and after the completion of the sublimation, we will find that the sodium chloride is at the bottom. Then in this way, we have separated the ammonium chloride from the sodium chloride, and the name of the process on the basis of the function, on the basis of the phenomenon, is called the sublimation process. This is the process of sublimation by which we separate the sublimed material with non-sublimed material. तो यहाँ पे इस तरह से हम sublimed material को non-sublimed material से separate करते हैं. You can draw the structure. Now we are going to see the separation of the colored component. अगर एक से ज्यादा कलर आपस में मिक्स करके रखे हुए हों, तीन कंपोनेंट्स को कैसे अलग करेंगे? द प्रोसेस विच इज यूज्ड फॉर द सेपरेशन ऑफ द कलर कंपोनेंट इज कॉल्ड क्रोमैटोग्राफी. यानी ब्लू इंक को रेड इंक के साथ मिक्स कर दिया गया हो, या फिर फ्लावर्स से निकलने वाले कई सारे कलर्स को एक साथ मिक्स करके रख दिया गया हो, तो उन्हें कैसे अलग करेंगे? फॉर दैट पर्पज वी नीड द क्रोमैटोग्राफी प्रोसेस. And which chromatography process we are going to study, that is called the paper chromatography or layer chromatography. तो हम यहाँ पे paper chromatography पढ़ने जा रहे हैं. So only for the paper chromatography we need a paper, that is called chromatographic paper. Paper जो आता है वो तो चार्ट के फॉर्म में आता है, बड़ा सा आता है, उसमें से काट के एक छोटा सा पेपर निकाल लेते हैं, लगभग आपके स्केल के साइज का.
और इस पेपर पे यहाँ पे हम एक 2 सेंटीमीटर के आसपास हाइट पे एक लाइन खींच देते हैं पेंसिल से, और एक लाइन यहाँ पे यू खींच देते हैं विथ हार्ड हैंडेड। हार्ड हैंड से करने की वजह से कैपिलरी एक्शन के लिए एक रूट बन जाता है। कैपिलरी एक्शन आप लोग जानते हैं, किसी भी सिस्टम का अगर पानी में डिप करें तो उस पर पानी ऊपर को चढ़ने लगता है, दैट इज कॉल्ड द कैपिलरी एक्शन। स्पेशली दो जब सिस्टम विच हैव द स्मॉल कैपिलरीज विद इन इट, जब वो ऊपर चढ़ने लगता है तो इस प्रोसेस को कैपिलरी एक्शन कहते हैं। तो कैपिलरी एक्शन के लिए एक रूट डेवलप करना पड़ता है, या फिर अगर हम आपके घरों में देखें कहीं पर पानी गिर गया हो और उस पर उंगली लगा के एक तरफ खींच दीजिए, तो जहां आपकी उंगली जाएगी वो अंदर की तरफ पानी जाने लगता है। इवन उधर बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा स्लोप नहीं है फिर भी जाने लगता है, बिकॉज ऑफ दैट फिंगर, जो भी आपको सरफेस टेंशन मिला उसकी वजह से। तो सिमिलर कंडीशन यहाँ पे करते हैं, एक पेपर लेते हैं उस पर यूं पेंसिल से लाइन खींचते हैं और यहाँ पे हम लगाते हैं मिक्सचर ऑफ इंक। अब इस पेपर पे एक पतले से किसी स्टिक से कैपिलरी ट्यूब से लगा सकते हैं, यहाँ पे लगाते हैं और आप समझ सकते हैं कि पतले से पेपर पे कितना इंक लगाया जा सकता है। बहुत थोड़ा सा इंक लगता है, ज़्यादा इंक नहीं लगाया जा सकता। अब इस पेपर को क्या करते हैं, अब इस पेपर को एक कंटेनर में रख देते हैं। नॉर्मली हम लोग यूज करते हैं गैस जार, गैस जार में हम इसे रख देते हैं, और इसमें पहले से ही हमने एक लिक्विड भरा होता है, दैट इज द क्रोमैटोग्राफी लिक्विड। व्हाट इज द क्रोमैटोग्राफी लिक्विड? क्रोमैटोग्राफिक लिक्विड 50% एक्वस सॉल्यूशन ऑफ एल्कोहल और 50% एक्वस सॉल्यूशन ऑफ एसीटोन, या तो वो एसीटोन होता है, होता है इथेनॉल होता है, 50% होता है, 50% वाटर, 50% डेड मटेरियल, दैट इज द सेटअप। अब यहाँ पे जब होता है तो कैपिलरी एक्शन होगा, लिक्विड धीरे धीरे ऊपर को रेज करेगा और रेज करके कहीं यहां तक मान लेते हैं ये रेज कर गया। तो क्या कलर्स भी वहां तक रेज कर जाएंगे, क्योंकि कलर्स आर मिसेबल विद दिस लिक्विड। एवरी कलर हैव अ स्पेसिफिक रिटेंशन फैक्टर, जिसे हम आरएफ वैल्यू बोलते हैं, रिटेंशन फैक्टर वैल्यू। दैट मीन्स एवरी कलर हैव अ स्पेसिफिक रेशियो ऑफ द प्रेवलेंस, कितना वो चढ़ेगा सबके लिए फिक्स होता है। तो यहाँ पे ब्लू कलर यहां तक चला गया और रेड कलर कहीं यहां तक चला गया। इन दिस वे यू हैव फाइंड द सेपरेटेड कलर, यहाँ पे ब्लू है, यहाँ पे रेड है। अब पेपर को काटिए, वाटर में डिजॉल्व करके अपना फिर से कलर जनरेट कर लीजिए। ये प्रोसेस कई बार करके ज्यादा अमाउंट में भी कलर को सेपरेट किया जा सकता है। वैसे ज्यादा अमाउंट में अगर कलर सेपरेशन करना होता है तो पेपर क्रोमेटोग्राफी की जगह पे हम कॉलम क्रोमेटोग्राफी के थ्रू जाते हैं। So this is the process. What are the equipment? This is called gas jar. In the live class, we have discussed about the gas jar and we have seen that what are the gas jars. This paper is called chromatographic paper. This is the chromatographic liquid. And this is mixture of color, this is blue color, and this one is red color. You can draw the structure. This is the process of chromatography. This process is used for the separation of the colored component. बहुत आसान सा process है, आप lab में आएंगे इसे आप करके भी देखेंगे। आज के लिए इतना ही, वी विल सी इन द नेक्स्ट वीडियो अबाउट द डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन एंड अदर प्रोसेस फॉर द सेपरेशन ऑफ द सब्सटेंसेस।